ओडिशारे बरगढ़ क्रिटिकल केयर सेंटर उद्घाटन सह जटणी बिंझगिरी ठारे आयुर्वेदिक और नेचुरपाथी प्रतिष्ठान और गोठपाटणारे सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग यूनिट्र भित्तिप्रस्तर आज प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी स्थापन करेंगे। आज आज दिवस ओडिशा को मोदी भेट रही आयुष्मान योजनार पार्ट टू शुभारंभ सह स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र में ओडिशा को यही तीन टी अनुष्ठान उपहार देवे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी। बरगढ़ मुख्य चिकित्सालय 50 शय्या विशिष्ट क्रिटिकल केयर यूनिट उद्घाटन करेंगे। एथिरे 10 आईसीयू बेड थे एचडीयू यूनिट इमरजेन्सी माइनर ओटी डायलिसिस सेवा ऑपरेशन थिएटर लेबर रूम आदि सुविधा रही 18 कोटी टंका व्यय निर्माण होइछि क्रिटिकल केयर सेंटर। यहाद्वारा बरगढ़ वासी दीर्घ दिन दाबी पूरण होइछि। खोर्धा जिला जटणी बिंझगिरी ठारे जोगो प्राकृतिक चिकित्सार केन्द्रीय अनुसंधान प्रतिष्ठान 100 शय्या विशिष्ट हॉस्पिटल और गोठपाटणारे सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग यूनिट्र भित्तिप्रस्तर स्थापन करेंगे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी। ବ୍ୟୋମକେଶ କର ରହିଛନ୍ତି ବରଗଡ଼ରୁ ବରିଷ୍ଠ ସହଯୋଗୀ ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ଅଧିକ ସୂଚନା ସହିତ। ବ୍ୟୋମକେଶ ଅପେକ୍ଷା ରହିଛି କେତେବେଳେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଏହାକୁ ଉଦ୍ଘାଟନ କରିବେ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ମନୋଜ ବରଗଡ଼ବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଖୁସିର ଖବର। ଦୀର୍ଘଦିନର ଦାବି ରହିଥିଲା ଯେ ବରଗଡ଼ରେ କ୍ରିଟିକାଲ କେୟାର ୟୁନିଟ୍ର ଯେଉଁ ଦାବି ରହିଥିଲା ଯେ ଯେଉଁ ଜରୁରୀକାଳୀନ ସେବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବା ପାଇଁ ଏ ଅଞ୍ଚଳର ଲୋକେ ଦୀର୍ଘ ଦିନରୁ ଦାବି କରିଥିଲେ ତେବେ ଆଜି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ଏଇ ତାଙ୍କ କରକର୍ମଳରେ 12:30 ସମୟରେ ତାକୁ ଉଦ୍ଘାଟନ କରିବେ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ସିଧାସଳଖ ମୋ ପଛପଟେ ରହିଛି ଏ କ୍ରିଟିକାଲ କେୟାର ୟୁନିଟ୍ ଯେଉଁଟାକି ଏଠି 50 ଯେଉଁ ରହିଛି ବେଡ୍ ରହିଛି 50 ବେଡ୍ ରହିବ ଏବଂ ସେଥିରେ 10 ଆଇସିୟୁ ବେଡ୍ ରହିବ ଏଚଡିୟୁ ୟୁନିଟ୍ ରହିବ ଜରୁରୀକାଳୀନ ବିଭାଗ ରହିବ ମାଇନର ଓଟି ରହିବ ଡାଇଲିସିସ୍ ସେବା ରହିବ ଅପରେସନ୍ ଥିଏଟର ରହିବ ଲେବର ରୁମ୍ ରହିବ ଏସବୁ ସେବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ଦୀର୍ଘ ଦିନର ଏ ଅଞ୍ଚଳର ଲୋକମାନେ ଦାବି କରିଥିଲେ ତାହା ପୂରଣ ହେବାକୁ ଯାଉଛି ଏବଂ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ମନୋଜ ବରଗଡ଼ବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ଏହା ହେଉଛି ଖୁସିର ଖବର। ପ୍ରାୟ 20 କୋଟି ଟଙ୍କା ବ୍ୟୟ ଅଟକଳରେ ଏ କୋଠା ନିର୍ମାଣ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ଏଠି ଯେଉଁ ଆନୁଷାଙ୍ଗିକ ବ୍ୟବସ୍ଥା ମଧ୍ୟ କରାଯାଇଛି ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟିଏ ଦାବି ରହିଛି ଯେ ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟା ରହିଛି ଏ ଅଞ୍ଚଳର ସେ ସମସ୍ୟାକୁ ଦୂର କରିବା ପାଇଁ ଆଗରୁ ଲୋକେ ବୁର୍ଲା ମେଡ଼ିକାଲ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଥିଲେ କଟକ ମେଡ଼ିକାଲ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରୁଥିଲେ ଯାହା ଏବେ ହାତ ପାଙ୍କରେ ସେବା ପାଇପାରିବେ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ କହିପାରିବା ଯେ ଏ ଅଞ୍ଚଳବାସୀଙ୍କର ଯେଉଁ ଜରୁରୀକାଳୀନ ସେବା ପାଇଁ ବାରମ୍ବାର ଦାବି କରୁଥିଲେ ଆନ୍ଦୋଳନ ହେଉଥିଲା ଏବଂ ସେ ଆନ୍ଦୋଳନର ବର୍ତ୍ତମାନ ରୂପାୟନ ଯେଉଁ କହିବା ତାହେଲେ ଫଳସ୍ୱରୂପ ପ୍ରଧାନମନ୍ତୀ ଆଜି ତାର ଉଦ୍ଘାଟନ କରିକିରି 12:30 ସମୟରେ ବରଗଡ଼ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ବା ବରଗଡ଼ ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଆଖପାଖ ଅଞ୍ଚଳର ଯଦି କହିବା ଆଖପାଖ ଜିଲ୍ଲାର ଲୋକେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବା ପାଇପାରିବେ ପଡ଼ୋଶୀ ଛତିଶଗଡ଼ ରାଜ୍ୟର ମଧ୍ୟ ଲୋକେ ସେବା ପାଇପାରିବେ। ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆଉ କିଛି ସମୟର ଅପେକ୍ଷା ରହିଛି ଯେ ଏଠି ଯିଏ ରହିଛନ୍ତି ସାଂସଦ ସେ ମଧ୍ୟ ପ୍ରଦୀପ ପୁରୀ ଆସିକରି ପହଞ୍ଚିବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି। ବରଗଡ଼ ବିଧାୟକ ଦେବେଶ ବରଗଡ଼ ବିଧାୟକ ଯିଏ ରହିଛନ୍ତି ଅଶ୍ୱିନୀ ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ସେ ମଧ୍ୟ ଆସିକରି ପହଞ୍ଚିବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି ଏବଂ ତା ସହିତ ବିଜେପୁର ବିଧାୟକ ସନତ ଗଡ଼ତିଆ ମଧ୍ୟ ଆସିକରି ପହଞ୍ଚିବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି। ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଏଠି ଉପସ୍ଥିତ ରହିବେ ଏବଂ ବିଭିନ୍ନ ସରକାରୀ କାର୍ଯ୍ୟାଳୟର ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି ବରିଷ୍ଠ ଅଧିକାରୀ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଆସିକରି ଏଠି ପହଞ୍ଚିବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରହିଛି। ମନୋଜ ଆଉ କିଛି ସମୟ ରହିଛି 12:30 ସମୟରେ ଏ ବିଲ୍ଡିଂ ବରଗଡ଼ବାସୀଙ୍କ ପାଇଁ ହସ୍ତାନ୍ତର କରାଯିବ ଏବଂ ଏ ଅଞ୍ଚଳର ଲୋକେ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ସେବା ପାଇପାରିବେ। ଆମେ କିଛି ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବା ଯେ ଏ ଯେଉଁ ବିଲ୍ଡିଂ ରହିଛି ଏହା ପ୍ରାୟ 20 କୋଟି ଟଙ୍କା ନିର୍ମାଣ କରାଯାଇଛି। ଆପଣ ବୁଝିପାରୁଥିବେ ଯେ ଏଠି ରହିଛି ଗୋଟେ ପ୍ରଥମେ ତ ରହିଛି ଯେ ଯେଉଁ ପେସେଣ୍ଟ ଆସିବେ ଜରୁରୀକାଳୀନ ସେବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ପେସେଣ୍ଟ ଆସିବେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏଠି ତାଙ୍କର ନାମ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରାଯିବ। ତା ସହିତ ରହିଛି ବିଭିନ୍ନ ଏଇ ହେଉଛି ଜରୁରୀକାଳୀନ କକ୍ଷ ଏଇ ଜାଗାରେ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ରହିଛି ନାମ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ କରାଯିବ ଏବଂ ଇମିଡିଏଟ୍ ତାଙ୍କୁ ସେବା ଯୋଗାଇଦିଆଯିବ। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଯିଏ ରହିଛନ୍ତି ପିଡବ୍ଲୁଡି ଏକ୍ସିକ୍ୟୁଟିଭ ଇଞ୍ଜିନିୟର ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସହିତ ସିଧାସଳଖ ଆଲୋଚନା କରିବା। ସାର୍ ଏଇ କେତେ ଟଙ୍କାର ବ୍ୟୟ ଅଟକଳରେ ଏ ବିଲ୍ଡିଂଟି ନିର୍ମାଣ କରାଯାଇଛି ଏଥିରେ କ'ଣ କ'ଣ ସବୁ ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିଛି? ବିଲ୍ଡିଂଟା 18 କୋଟି ଟଙ୍କାରେ ନିର୍ମାଣ କରାଯାଇଛି। ଏଇଟା କୋଭିଡ୍ ୟୁନିଟ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ଏଇଟା କ୍ରିଟିକାଲ କେୟାର କରାଯାଉଛି। ଏଇଠି ଉପରେ ଆଇସିୟୁ ଅଛି, ହାଇ ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସି ୟୁନିଟ୍ ଅଛି, ଆଇସୋଲେସନ୍ ୱାର୍ଡ଼ ଅଛି, ରେଡିଓଲୋଜି ଅଛି। ତ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଫ୍ୟାସିଲିଟି ମେଡ଼ିକାଲ ବିଙ୍ଗ ଚାହୁଁଥିଲେ ସେସବୁ ଆମେ କରିକି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରୁଛୁ।
निश्चित भाव धन्यवाद आपको निश्चित भाव में आम जहाँ आलोचना करते ये बिल्डिंग रो व्यय कहते हैं कौन कौन सब आनुषंगिक व्यवस्था रही है मोटामोटी भाव कह कि समय यूनिट रही जोटा कि बरगढ़वासी को हस्तांतर कर बरगढ़ सीडीएमओ जहां आमको सूचना बरगढ़वासी को हस्तांतर कर बरगढ़ सीडीएमओ जहां आमको सूचना दूसरे जे निश्चित भाव में विभिन्न जो आनुषंगिक व्यवस्था रही जो बरगढ़वासी को बुला उपर निर्भर कराया पड़ूला कटक को जवाक पड़ूला ता बर्तमान हाथ पांतर ये सेवा पाई तो निश्चित भाव में ये अंचलवासी खुशी खबर एवं मोटामोटी भाव कहीपर जे ये दाबी आज दाबी नुह दीर्घ दिन दाबी रही समस्त गोटे कथा रोला जे भी दुर्घटना आए कि कौन आए सांगे सांगे बुला को स्थानातर कराला बुला रु अति जदि सीरीयस कंडीशन रुए तो कटक को स्थानातरित करा मोटामोटी भाव कहीपर छत्तीसगढ़ राज्य एवं बरगढ़ जिला समेत पड़ोसी जब कह सोनपुर ठार आरंभ कर बलांगीर ठार आरंभ कर नुआपड़ा ठार आरंभ कर विभिन्न जिलार रोगी ये निर्भर करें तुरंत से स्वास्थ्य सेवा जोगे दीजिए पार मनोज बिल्कुल धन्यवाद ब्योमकेश ए समस्त सूचना पई ब्योमकेश करथिले बरगढ़ संपर्क अधिक सूचना दौले कारण बरगढ़वासी दीर्घ दिन जो दाबी थिला ता वर्तमान पूरण होगा जाऊँगी और आज उद्घाटन कार्यक्रम होपटे गोठपाटण से सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग यूनिट्र भित्तिप्रस्तर स्थापन करेंगे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी से रही प्रशांत स्वाई डेप्युटी मैनेजिंग एडिटर इनपुट न्यूज 7 र प्रशांत केतेबेले कार्यक्रम हम देखु मनोज ये हूँ सेंट्रल ड्रग्स जो टेस्टिंग लैबोरेटरी जो कराऊँगी गोठपाटणार दृश्य सब प्रकार प्रस्तुति एक प्रकार सरी दिन एगारटे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी आसी एटी पहुँचे सहित स्वास्थ्य मंत्री उपस्थित रे सीधा साल प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी भिसी मध्यम उद्घाटन करें निश्चित भाव राज्यपाई ये गोटे बड़ कथा द्वितीय कथा हूँ आप जानते जे स्वास्थ्य क्षेत्र में आज नुआ अध्याय एक सृष्टि होबाकु जाउची आयुष्मान भारत योजना मध्य लागू हम जहाँ शुभारंभ करेंगे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी भिसी मध्यम एवं योजना मध्यम आपड़ी देखिए आयुष्मान भारत वन आउ टू दुईट जाक लागू हम पखापाखि 70 लाख परिवार एथिरे उपकृत हो पारे राज्य में गोपबंधु योजना रही स्वास्थ्य योजना रही छाड़ला जो आयुष्मान योजना लागू नहीं कि पूर्व सरकार समय आप जानते अनेक गुड़े वितर्क होता है से लागू हो पार ना किंतु एवं ए योजना लागू कर ए योजना लागू हम एवं प्रधानमंत्री जहाँ को भिसी में शुभारंभ करें ये मुख्यमंत्री आरंभ कर अन्य मंत्री मैंने रे आप देखुं आम जब स्क्रीन देखा चाहिए नुआ दिल्ली सीधा साल भिसी आरंभ हो सारा एवं प्रधानमंत्री जोड़ी हे और राज्यर मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री जोड़ी हे द्वितीय कथा हूँ आप जानते केन्द्रीय योग आउ नेचुरोपैथी गवेषणा केन्द्र जहाँ रही प्रतिष्ठान तार शिलान्यास करेंगे प्रधानमंत्री जो भिसी मध्यम शिलान्यास करेंगे मोटामोटी भाव में स्वास्थ्य क्षेत्र जदि देखिए ओडिशा रे आज अनेक गुड़े प्रकल्प एवं अनेक गुड़े जो योजनार जो शुभारंभ हम ताकू अपेक्षा रही बरगढ़ में जमीक ब्योमकेश सूचना दूसरे बरगढ़ में स्वास्थ्य भित्तिमि शुभारंभ तेणु निश्चित भाव में ओडिशापी ए स्वास्थ्य क्षेत्र में निश्चित गोटे गुरुत्वपूर्ण दिन आज कहींपर आयुष्मान भारत कथा कहतु जो थे कि ओडिशा रे लागू हाबाक जाउची ता सहित एटी औषध गवेषणा केन्द्र जो रही तार मध्य एटी शुभारंभ करा जिबो तेणु आउ किछि समय अपेक्षा रही जहाँ सूचना रही 11 बेल को मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी आसी पहुँचे स्वास्थ्यमंत्री मुकेश महालिंग एवं अन्य अधिकारी माने एटी रहिबे स्वास्थ्य सचिव रही ड्रग्स कंट्रोलर रही विभागीय वरिष्ठ अधिकारी माने समस्त एटी रही आउ थरे एटी देखा चाहिए ए परिसर आपण देखुंत मनोज जे आउ किछि समय पर जितेबले शुभारंभ करा जिबो ए प्रतिष्ठान शुभारंभ हबो सेतेबले निश्चित भाव में मुख्यमंत्री तो रही है राज्य में जो रही स्वास्थ्य भित्तिभूमि क्षेत्र में ये आउपादे आग को जापर आप सीधा सड़क दृश्य
मध्य देखुचंती गोठपाटनारु जहाँ उपर समस्त नजर मध्य रही सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल जो ऑर्गेनाइजेशन जो करा निश्चित भाव में स्वास्थ्य क्षेत्र में आहुरी आउपादे आगक जावाई सहायक हो पार स्वास्थ्य भित्तिभूमि क्षेत्र में जो योजना केन्द्रीय योजना जहाँ रही डबल इंजिन सरकार आगु आयुष्मान भारत को लेकिन अनेक गुड़िए चर्चा रही से चर्चार पूर्णच्छेद पड़ा जाऊँ आयुष्मान भारत योजना आज आरंभ हम राज्य जो पाखापाखि 70 लाख पर सामिल हो पारे तेणु मनोज आ कि समय अपेक्षा रोचे और मुझे देखेबी एटी प्रस्तुति एक प्रकार चूड़ांत पर्यायर सरी जो थे कि प्रधानमंत्री जोड़ी होती केन्द्र स्वास्थ्यमंत्री आरंभ कर समस्ते जोड़ी हे ओडिशा रे अनेक गुड़िए प्रकल्प जहाँ रही नेचरपाथी योग सेंटर कथा कहतु बाई गवेषणा क्षेत्र कथा कहतु जो औषध परीक्षण से लैब कथा कहतु ता सहित बरगढ़ में स्वास्थ्य भित्तिभूमि कथा कहतु ए सब आज प्रधानमंत्री शुभारंभ करेंगे ये गोठपाटन मुख्यमंत्री उपस्थित रहिबे एवं अन्य वरिष्ठ अधिकारी मैंने स्वास्थ्य विभाग सचिव कथा कहतु ड्रग्स कंट्रोलर कथा कहतु अन्य वरिष्ठ अधिकारी कथा कहतु समस्ते उपस्थित रहिबे आउ किछि समय अपेक्षा रही आप दृश्य देखुचंती पूरा प्रस्तुति एक प्रकार चूड़ांत पर्यायर सरी अपेक्षा जे मुख्यमंत्री केवे पहुँचे और प्रधानमंत्री सीधा सड़क जोड़ी हे भिसी माध्यम और कार्यक्रम शुभारंभ करेंगे मनोज बिल्कुल ये निहत रूपे गोटे बड़ योजना होगाक जाऊँगी बहुत बहुत धन्यवाद प्रशांत ये समस्त सूचनापी प्रशांत स्वाई सीधा सड़ख जो भाव सूचना रखुते जो गोठपाटन सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग यूनिट्र भित्तिप्रस्तर स्थापन करेंगे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी और गोठपाटन पहुँचे स्वास्थ्यमंत्री मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी।